पापा 1 मिनट रुकिए, अभी इन डोमिनो टाइल्स और ताश के पत्तों को मत गिराइए। अरे मुन्नी बेटी, अब क्या बात हो गई? अभी तो तुम खुद कह रही थी कि गिरा देते हैं, फिर अचानक क्यों रोक रही हो? पापा अभी तक बच्चों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया। पहले उन्हें थोड़ा समय दे देते हैं, फिर आप आराम से गिरा देना। अरे मुन्नी बेटी, लेकिन ये तो मैं पहले ही गिरा चुका हूँ। पापा एक बात पूछूं, हम इन्हें हर बार गिराते ही क्यों हैं? इतनी मेहनत से तो हमने डोमिनो टाइल्स और ताश को सजाया था। मुन्नी बेटी, जब ये डोमिनो टाइल्स और ताश एक साथ गिरते हैं ना, तो छोटे बच्चों को ये देखकर बहुत मजा आता है। उनकी खुशी के लिए ही तो हम ऐसा करते हैं। और पापा देखना, आज आपकी मेहनत देखकर सब लोग जरूर खुश होंगे। वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट में अपना नाम भी लिखेंगे।